जमीन निकल जाएगी, इस हवेली की दीवारों में दरारें पड़ जाएंगी। लेकिन हमें यह तो बताओ सलमान, गिरफ्तार है और किसकी बेटी? नदी के उस पार रहने वाले फतेह खान की बेटी। फतेह खान की बेटी, हमारे दुश्मन की बेटी। ये तुमने कैसा भयानक ख्वाब देख लिया सलमान? उस फतेह खान की हवेली जाऊंगा, तेरे लिए दूसरा खास। अस्सलाम वालेकुम फतेह खान साहब। मैं शेर खान का भाई जुबैर खान। सुना है तुम्हारे बाजुओं में बहुत ताकत है पानी। मैं उस हादसे पर अफसोस करने आया हूँ फतेह खान साहब। ना साईं ना, तुम अफसोस करने नहीं आए हो, तुम तो ये बताने आए हो कि हमारे खानदान में गर्दनें जरा अच्छी हैं। आप चाहें तो अपने बेटे शौकत की पसंद